आज हम पढ़ेंगे डिजीज़ पर्ट्यूसिस के बारे में। पर्ट्यूसिस दो शब्दों से मिलकर बना है, पर प्लस ट्यूसिस। पर का मतलब होता है इंटेंसिव, ट्यूसिस का मतलब होता है कफ। इस डिजीज़ को वूपिंग कफ भी बोलते हैं। डेफिनेशन: ये एक हाईली कंटेजियस रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की इन्फेक्शन है जिसमें कि बहुत ज़्यादा कफिंग होती है। इसका कॉजेटिव एजेंट बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस है। बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस। ट्रांसमिशन इसकी मोस्टली रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से ही होती है या डायरेक्ट कंटैक्ट से। इसका इंक्यूबेशन पीरियड 7 to 14 डेज है। पैथोजेनेसिस: जो कॉजेटिव एजेंट है बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस वो लिबरेट करता है नंबर ऑफ एंटीजन्स एंड टॉक्सिन्स, जिससे क्या होता है पैथोलॉजिकल चेंजेस होते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, जिससे इन्फ्लेमेशन हो जाती है और सिक्रीशन होती है, जिससे क्या होता है लोकल एपिथेलियम है जो वहाँ का वो डैमेज हो जाता है, जिससे कि पर्ट्यूसिस डिजीज़ होती है। इसके क्लिनिकल फीचर्स को 3 पार्ट्स में स्टेजेस में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले कैटरल स्टेज में फीवर और स्नीजिंग आता है। पैरोक्सिमल स्टेज जिसमें कि कफिंग, वूपिंग साउंड ड्यूरिंग इनहेलेशन। साइनोसिस का मतलब होता है ब्लूइश अपीयरेंस, जो कि ऑक्सीजन की कमी से हो जाता है क्योंकि ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन है। कन्वल्सन स्टेज जो कि रिकवरी की स्टेज है। डायग्नोसिस का नेसल स्वैब एग्जामिनेशन से होता है, थोरैक्स स्वैब एग्जामिनेशन से भी होता है और इसके अलावा एक PCR से भी होता है। प्रिवेंशन मैनेजमेंट: आइसोलेशन, अर्ली डायग्नोज, ऑक्सीजन थेरेपी इसीलिए क्योंकि इसमें साइनोसिस होती है जो कि ऑक्सीजन की कमी से होती है। एंटीबायोटिक्स, एरिथ्रोमाइसिन। इस डिजीज़ में जो हाईली रिस्क पे होते हैं वो है प्रेग्नेंट, बेबीज़, डायरेक्ट कंटैक्ट से जिनका इम्यून सिस्टम वीक है, और एल्डरली। DPT वैक्सीन जिसकी फुल फॉर्म होती है डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस एंड टेटनस, 0.5 ml 6, 10 और 14 वीक्स पे लगाई जाती है बच्चे के बर्थ के बाद 6, 10 और 14 वीक्स पर। उसके बाद इसकी बूस्टर डोज है वो 15 to 18 मंथ्स में लगाई जाती है। उसके बाद सेकंड बूस्टर डोज 4.5 to 5 ईयर्स के बीच में लगाई जाती है। थैंक यू।